Hello. Hi, I'm just sending invites to Aftab and Vivek. I've sent a request to Vivek. Hello, guys. How are you? Hey, but how's it going, man? All good, yeah. How are you doing? Good to see you, Bob. What's happening? Good to see you, my brother. Wait, we have to get the other one. Yeah. So London, London mein baitha hai wo. Always late, what can I say? Always late. My God. Ek. Kahan hai wo? Daddy duty mein busy hai, bhai. Haan, wo correct hai. Nappy ka bhi change kar raha hai. Bitiya ko doodh pila raha hai. हम लोग उस दौर से गुजर चुके। थैंक गॉड फॉर दैट। गुड मैन, हाउ यू बीन? क्या हो रहा है? लिसन, आई एम डैम एक्साइटेड अबाउट योर इमेजिन यार। सुपर्ब आइडिया। या मैन, ऑल द बेस्ट टू यू एंड जीन्स। थैंक यू। खूब मस्ती करो। वी आर वेटिंग फॉर आफ्ताब नाउ। या एज यूजुअल सेट पे भी यही होता था, मस्ती 1 2 3 हमेशा हम वेट करते थे। हम लोग बोलते आफ्ताब हमेशा लेट आता था। करेक्ट, एब्सोल्युटली। एंड टेल मी, हाउ इज लॉकडाउन अभी? क्या, हाउ इज, व्हाट हैव यू बीन डूइंग इन द पेंडेमिक? क्या क्या किया? वेल, अ लॉट यार। आई मीन, आई थिंक लॉकडाउन ओपनड अप सम टाइम अगो, तो काफी कुछ। आई तो ट्रैवल्ड अ लॉट। आई वेंट टू मालदीव्स विद द किड्स, देन आई केम बैक। आई वेंट, हाउ द किड्स डूइंग? डूइंग वेरी गुड। They were remembering Uncle Ritz yesterday. So I was telling them about Imagine. I was telling them ki yaar ye kis tarah se, you know, how my daughter's very fascinated that how can you make meat without hurting animals. So I said, Uncle Ritz, Auntie Jean, plants. So she's super excited. She wants to know how. I love Uncle Ritesh will come and explain to her personally how. Whoa. But I saw one of her videos here, jahan par, you know, aap sab holi ke liye baal lekar de. I thought you were going to tell me about the helmet one. तुम जो बाइक लेके निकले थे, ओहो, मेरे दिमाग में तो साथिया चल रहा था बैकग्राउंड में। मस्त यात्रा को लेके बाइक पे निकला। वाज अ गुड बाइक मैन। व्हेन यू कम होम, आई विल टेक यू आउट फॉर अ स्पिन, और यू कैन टेक जीन्स आउट फॉर अ स्पिन ऑन इट। हेवी बट सुपर बाइक। आई लव द हार्ली डेविडसन। आई होप यू हैव एक्स्ट्रा हेलमेट्स। आई डू। अभी तो पूरी दुकान लगा दी है घर पे मैंने। बच्चों के लिए भी, गेस्ट के लिए भी, एवरीबॉडी हैज हेलमेट्स। तो ग्रेट ग्रेट सेंस ऑफ ह्यूमर कि यू नो, यू एक्चुअली, यू नो, टू टेक अ जोक जब भी कोई आता है। दैट्स द फन वे टू डू इट। दैट्स द। अच्छा, टेल मी, इज इंदुजी जॉइनिंग अस टुडे? आई होप, आई हैव सेंट हिम एन इनवाइट, बट व्हाई इज आफ्ताब नॉट बीइंग एबल टू जॉइन? आई डोंट नो मैन। आई नो ही वाज अ लिटिल बिट टेक्निकली चैलेंज्ड ऑलवेज, and always late to tha hi wo hamesha, and aaj bhi I think Aftab is living up to his grand tradition of coming last. Hum jaate hain bro, zara digitally uske paas London jaate hain aur bolte hain sir aa jaiye, shot ready hai. Main soch raha hu Aftab ko kya karu, main kya karu, main samajh nahi raha. Aftab, can you see us? I think you'll probably follow one of us. I know you're very, you don't busy. Follow many. But if you can follow us, it'll be great. Yes, sir. Please. sir, Aftab ji, humko follow kijiye aur hamara invite accept. Can you see us, Aftab? Can you hear us? Because considering this was your great, I have an idea moment. अरे बाप रे! कितने तुझे request भेजे मैंने? कहाँ है, किधर? ये अभी आफ्ताब शिव दसानी आ गया। मुझे उछे लगा कि मलयाली फैफू। कैसे हो मेरे दोनों मस्तीखोर? कैन यू हियर मी? आफ्ताब, बट गुड यार। आफ्ताब, यू केप्ट द ट्रेडिशन ऑफ ऑलवेज बीइंग लेट यार। सुपर्ब। इतने अच्छे बारे के तूने विग लगाया, मुझे पता है। अरे यार,
थोड़ा टाइम तो दे वार्म अप होने के लिए, तू तो मतलब टूट रहा है अभी आया। बाउंसर चालू है बॉस। मस्ती प्रीमियर लीग का पहला बाउंसर आ गया। वन सेकंड, आई एम ट्राइंग टू enlarge this thing. And by the way, this is Vivek. Thanks for showing us your beautiful Goa. Yes, you should know how much ever you try to enlarge, nothing is going to happen. Induji is missing this. Where is Induji? Induji, I told him, हमको follow करो आप. क्या है वो अभी पता नहीं क्या कर रहे हैं। I'm trying to send him an invite. He's busy writing the script for Masti 4. What? With Ritesh in a triple role. Trust me, Vivek, this guy must have already gone and signed it and done everything there in our bags. Hi, welcome back, Ritesh Deshmukh. अच्छा ब्रो, अभी यू टेल अस, सिंस हम लोग का तो वो दौर गुजर गया, हाउ इज इट चेंजिंग डायपर्स? हाउ मेनी डायपर्स हैव यू चेंज्ड? ये पहले बता, सच सच बता, ऑनेस्टली। लोड्स। आई केम टू द पार्टी लेट। तो जब ये साइडवेज वाला लुक देता है ना, तो हमको पहले ही समझ में आता है दिस इज यू ट्राइंग टू लुक कूल, एंड आई एम द कूल डैड, आई हैव चेंज्ड सो मेनी डायपर्स। सच्ची सच्ची बता दे, तूने कितने डायपर चेंज किए हैं? अरे मैंने बहुत डायपर चेंज किए हैं, मुझे चाहता हूँ तूने बहुत सारे डायपर चेंज किए हो तो ठीक है, लेकिन बच्चों के कितने किए? रितेश, तेरे मैंने तो बहुत चेंज की है सेट्स पे, तेरे को याद है ना, रूम में लेकर तेरे को याद है? अरे पर नहीं, बट नो यार, सीरियसली गाइस, इट्स बीन इट्स अमेजिंग। या यू गाइस हैव बीन देयर, यू गाइस आर देयर, यू गाइस गॉट अ हेड स्टार्ट, एंड यू नो हाउ इट इज। या इट्स एन अमेजिंग थिंग। एंड ऑफ कोर्स यू, द वन थिंग यू सैक्रिफाइस इज स्लीप, सो स्लीप इज गॉन आउट ऑफ द विंडो। वो तो है। एंड वेकिंग अप एट ऑड आवर्स, एंड आई मीन इट्स अमेजिंग। आई फाइनली जॉइन द बैंडवैगन, यू गाइस really made it to the finish line first. Feeling, and I was telling Aftab, we were just discussing some time ago, when 2 days ago when we called each other. So, you know, he told me I was shooting, I was away for 2 months, and now he's in London. And क्या होता है कि जब बच्चा इतना छोटा होता है, from 6 to 8 months, 2 months for that smaller child is too much of a gap, right? Correct. Yeah. And usually, I just want to tell everyone, जो भी देख रहे हैं, कि हम हमेशा यू नो बच्चे से जल्दी कनेक्ट हो जाता है, माँ का कनेक्शन जल्दी हो जाता है, लेकिन आई पेट से ही हो जाता है यार वो तो। हमारा क्या होता है कि वी लव आवर चाइल्ड, बट वो एक दिन आता है जब बच्चा ना आपकी आंखों में आंखें डाल के ही टेल्स यू, ढूंढ रहा होता है, एंड आई वो सिंक हो जाता है, सिंक। आई हैव बॉयज, यू बोथ हैव गर्ल्स, व्हिच इज वंडरफुल, बट इज देयर लाइक अ daughter and a father kind of a bond much stronger than a father-son bond? I think, I don't know, yeah. Rio, I think you can comment about it. A lot of people talk about it, Ritz, but honestly speaking, when your daughter starts to grow a little bit, like now when I'm enjoying my daughter from the age of 4 onwards, I'm really enjoying conversations with her. And when she figures one thing out, कि मामा ने चाहे कितना भी कोई भी चीज के लिए ना किया, ये आदमी मेरे को ना नहीं कर सकता है. So when she gets a no from her mama and she comes and she looks at me with those eyes, and Ameya says, Dada, and I say, kar do, go ahead. And that's that bond that you know is set. And she knows it. She knows ki this guy is wrapped around my little finger for life. Also what your daughter knows ke baap ne abhi haan bol diya hai, raat ko pitne wala wo baat alag. आजकल तो ऑनेस्टी में बोल भी देता हूँ मैं कि क्यों पिटवा रही है टीवी से, मुझे लगा कि तू बोलने वाला कि आजकल तू दिन में भी पिटता है। बट फादर्स, हमारे जमाने में एक होता था कि फादर्स यूज्ड टू बी डिसिप्लिन, कि अरे पापा आ गए, डैड आ गए, एकदम डिसिप्लिन जो होता था वो फादर के हाथ का रोल था। अभी रिवर्स हो गया, मैं जितने फादर्स को जानता हूँ वो डिसिप्लिन खराब करते हैं, बच्चों को स्पॉइल करते हैं, एंजॉय करते हैं, और जीरो डिसिप्लिनिंग पावर। मेरा तो डिसिप्लिन पावर है ही नहीं। हम लोग, यू आर नॉट इन दिस ब्रैकेट, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। तो तुम लोग जो डिस्कस कर रहे हो, मेरे लिए काफी समय है वैसे, आई स्टिल हैव फ्यू इयर्स टू गो थ्रू दैट। हां, बट आई एम स्टिल इन दैट फेज के, मतलब शी इज नाउ 8 मंथ्स ओल्ड, आई एम स्टिल इन दैट फेज वेयर शी इज
जस्ट स्टार्टेड टू ईट सॉलिड्स एंड शी इज नॉट यट स्टार्टेड वॉकिंग, शी इज जस्ट अबाउट ट्राइंग टू क्रॉल. तो मैं वहां तक पहुंचा हूँ, जब मैं आपके स्टेज पर पहुंचूंगा तब मैं आपसे सलाह मांगूंगा कि मैं उसके बाद क्या करना है. अभी बट यार सॉलिड्स खा रही है अमेजिंग. अभी सॉलिड्स खा रही है ना, शी जस्ट स्टार्टेड ईटिंग. या यू विल सी नाउ एवरी टाइम यू चेंज अ डायपर देयर विल बी अ न्यू सरप्राइज फॉर यू. There's already, I already get these surprises every morning. I don't want to describe them here on the Insta chat, but they are wonderful surprises. But you know, but लेकिन मुझे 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 एक बात बताओ यार, तुम लोग, I heard Bombay is in a bit of a spot and all that situation going on. How are you guys doing? How is the family doing? No, we are fine. We are trying to, you know, within ourselves, you know, caution that we can take. Correct. But I am still currently shooting for a film that I just started. So, you know, it's a different experience because abhi set par protocols alag. Abhi sab log mask pehen kar hote hain. You know, you feel that even if you're there, you have to maintain that distance. Agar aapko dialogue ki sheet de raha hai to pehle ek sanitizer. Correct. You on the set, jo only takes care of sanitizing everything that is there. मतलब खड़े हो बैठ जाओ तो कुर्सियां सैनिटाइज होते हैं फिर आप बैठ जाते हो. सो वी आर डूइंग एज मच, आई मीन फिर भी हो जाएगा तो हो जाएगा मतलब, बट द आइडिया इज दैट यू हैव टू टेक केयर ऑफ व्हाट यू आर डूइंग. बट ये तो रहा विनो जो आज हो रहा है, लेकिन आई वॉन्ट टू गो बैक टू व्हाट वेयर दिस वी मेट टूगेदर 17 इयर्स अगो. मस्ती. दैट इज ट्रू. एक्चुअली वी शुड एक्चुअली स्टार्ट विद द फर्स्ट डे. अब अभी भी और... नाबालिग है. Yeah, right. But I think agar Indu ji aate to he would endorse jo main abhi bolne ja raha hu ki jab sabse pehla din tha hum log, mujhe yaad hai ki mera aur Ritesh ka bar wala scene tha jab hum log lower parel mein Phoenix Mills mein wo bowling company bowling alley thi na wahan par hum log shoot kar rahe the. Aur Vivek shayad aap us waqt aaj us din aap nahi the, I think you were required later on. बट जो पहला शॉट हुआ वह मैं इसको बता रहा हूँ उसकी शादी के बारे में. और वॉक इन दिस दिस यंग शाय कोय बॉय हुज मुझे बोल रहे थे आपको मुझे बोल रहे थे क्या जाओ क्या इंदु जी को रिक्वेस्ट भेजी है मैंने. हाँ इज ही I hope he's I don't know where he's not in town. Somebody. Oh guy, Indu ji aa gaye. Sir, chehra dikhao. To nahi Indu ji ke table dikh rahi hai. Is waqt table dikh raha hai. Aap kahan khana kha rahe ho? Camera ulta hai, camera ulta hai. Ulta? Kahan? Sir, camera aa raha hai. Kya baat? Ulta ulta. Kamal hai Indu ji. Mere bachcho. Chapati. Itki chapati us. Ho gaya. क्या हो रहा है भाइयों? तो खाना तो खा लिया लेकिन बिल कौन भर रहा है? क्या सर वर्किंग फ्रॉम होम? रितेश का बहुत बुरी बात. विवेक हाय हाय आपका हाय रितेश लव यू गाइस. तुम लोग माइंड ब्लोइंग हो तीनों. आई लव यू ऑल. हम लोग कह रहे थे 17 साल हो गए मस्ती को और अब रितेश कह रहा था कि अब हम अभी भी नाबालिग हैं. हमारा मैं कह रहा था हम पहले ही 18 हुए थे 17 साल पहले ही. हम पहले अभी एक साल और बाकी है. हाँ और विवेक मस्ती फोर का काम शुरू करते हैं मुझे ट्रिपल रोल में ले रहे हो आप. एक्चुअली तीनों ट्रिपल रोल में हो मतलब 9 जने. हम लोग खुद हस्बैंड बने और हम लोग खुद बीबी बने ना सर. सुपर आइडिया. सुपर आइडिया है. सुपर आइडिया मतलब क्या बजट बचाने का आइडिया निकाला है. वही तो बोल रहा हूँ ना सर. होगा जो हम देखेंगे क्या क्या बोल रहे रितेश. बोले बहुत ही एक्सपेंसिव होम वीडियो होगा जो हम खुद देखेंगे घर पे बैठ के. सर सर यू आर लुकिंग एज यंग एज एवर सर. मतलब ऐसा लगता नहीं कि 17 साल हो गए वैसे. क्या बात है यार आप तुम लोग सब भी वैसे ही लग रहे हो एकदम कौले चिकने. नाबालिग सर नाबालिग. नाबालिग नाबालिग. सर बताइए क्या हाउ डज इट फील सर
17 years since Masti. How does it feel? कुछ उस पर आप थोड़ा सा After Masti, I stopped feeling. तब मैं पूछना चाहता हूँ जब पहला आपने सब नरेट किया तो आपने क्या सोच के कास्ट किया कि मतलब अभी अभी मेरी लाइफ बर्बाद होने वाली है वो वाला नहीं नहीं यार मतलब माइंड ब्लोइंग टीम जबरदस्त एक्टर्स को कास्ट किया और तुम लोगों ने इतना अच्छा काम किया यार गॉड ब्लेस यू ऑल यार सुपर मतलब मुझे याद है कि इंदु जी ने आफ्ताब की इसमें तुम आई हैड क्या क्या मैं युवा की शूटिंग कर रहा था और आप मुझे चेन्नई फिल्म नरेट करने आए थे और जिंदगी में पहली बार मेरे साथ ऐसा होता मैंने बहुत बार सुना था ये फ्रेज कि आई फेल ऑफ माय चेयर लाफिंग लेकिन जिंदगी में एक्चुअली मेरे साथ हुआ वो मस्ती ओह गॉड आई फेल ऑफ द सोफा इन द सीन दैट ही वाज सोफा या तुम लोग कर रहे थे मैं गिर गया था हंस हंस के बट विवेक आई थॉट यू ब्रोक इट हां I thought you broke your leg on the bridge. Cover story, bro. Sir, Ritesh ka beach ka naam aapko pata hai na? K se shuru hota hai. Kya hai ye? K se kya hai? Mujhe bata de. Chodo, this is a censored chat. Nahin, but bata dena kya hai ye? Nahin, K. PC bhi samajh jayega. K, main samajh gaya. Ritesh samajh gaya. K kya hai? छोड़िए सर पहले हम लोग पहले जो लोग देख रहे हैं उनके लिए हम लोग ये बता दें कि इफ यू डू नॉट नो परहैप्स इफ यू न्यू मस्ती का ओरिजिनल टाइटल मस्ती नहीं था क्या आप बताना चाहेंगे कि मस्ती का ओरिजिनल टाइटल क्या था मस्ती का ओरिजिनल टाइटल राइटर्स चाहते थे खुजली आप सही बोलिए क्योंकि मैंने बोला था पोस्टर होगा इंद्र कुमार खुजली मेरे पूरे घर वाले भी यही बोलते थे कि बोले जब जब ये पिक्चर हिट हो जाएगी बोले अरे इंद्र कुमार की खुजली हिट होगी तो इंद्र कुमार खुजली कम विद द प्रेजेंट टाइटल हाँ विवेक ने भी एक अच्छा सजेस्ट किया था क्या टाइटल सजेस्ट किया क्या बिरयानी बिरयानी हाँ बिरयानी याद है मुझे बिरयानी बट मस्ती वाज अमेजिंग यार मस्ती वाज द बेस्ट बोला इसका पार्ट टू क्या पुलाव बनूंगा मैं ग्रैंड बिरयानी तो नहीं कर सकती ऐसा गुड बात नहीं बस सर दूसरी चीज आपको याद है कि हम लोग जब शूटिंग करते थे तो एक और मतलब मुझे याद आया कि हम लोग सबसे एक्साइटेड कब होते थे जब लंच टाइम शुरू होता था आपको याद है आपका एक आदमी था लंच के सारे रेस्टोरेंट्स के उस वक्त जोमैटो वगैरह था नहीं मतलब ऑनलाइन ऑर्डरिंग था नहीं ऑल द मैनुअल मेन्यूज फिजिकल मेन्यूज यूज्ड टू कम टू आवर टेबल यू गाइस रिमेंबर दैट इन द वैन वी शुड सिट डाउन फैफी था हम लोग तो जो ऑर्डर होता था वो खा लेते थे आई तो फैफी के रूम में भेज देता मतलब फैफी के वैन में भेज दो सारे मेन्यू वो ऑर्डर कर देगा फैफी बैठता था पूरे मेन्यूज ऐसे बिछा के और मेन्यू का शुरुआत कब होती थी मेन्यू मेन्यू का बुफे था वैसे मेकअप लग रहा है मेन्यू हाँ। तो लंच के लिए अभी प्लानिंग कर लेंगे कितनी सिंसियरिटी के साथ ये लोगों ने फिल्म की देखा आप लोगों ने 100% सर 100% सर बताना चाहता हूँ मैं मेरी ये तीसरी फिल्म जी तो जब भी खाना आता था यूनिट का खाना था कि एक डब्बा आएगा आप यूनिट का खाना खाओगे जब मैं मस्ती फिल्म करने आया पहले दिन पे तो आता ब्रो व्हाट विल यू ईट मतलब जो भी खाना आएगा मैं खा लूंगा नो कम टू द वैन और उसने जैसे वो गेट पेपर बोलते ना फोटो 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 एल्बम ऐसा आफ्टर की वो प्लास्टिक बुक होती थी याद है जिसके अंदर एक-एक पन्ने के अंदर एक-एक मेन्यू होता था अलग अलग कौन सा लेगा चाइनीज पट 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 करके चाइनीज के चार पांच खुल जाते जब फिल्म खत्म हुई तो अशोक जी को पता चला कि आफ्ताब का खाने का बिल उसी प्राइस से ज्यादा है आफ्ताब के घर से जो खाना आता था
ओह आफ्ताब आफ्ताब के घर का खाना अमेजिंग मॉम जो बना के भेजती थी और माइंड ब्लोइंग पारसी फूड आई रिमेम्बर दैट उस वक्त हम लोग सब पारसी नॉनवेज भी खाते थे सर और मेरे अंदर का भी मरा हुआ पारसी और धान साग खा के पागल हो जाता था मरा हुआ पार्टियां केयरफुली नहीं बट सर आपको मैं एक्चुअली आपके आने से पहले मैं बता रहा था इन दोनों को कि हमारा जो फर्स्ट डे था हम लोग लोअर परेल में फिनिक्स मिल्स बॉलिंग कंपनी में शूट किए थे आपको याद है yes. और मेरा और रितेश का सीन था जब हम लोग एक दूसरे के लाइफ के बारे में शिकायत कर रहे एक दूसरे को और विवेक शायद उस दिन लेट ऑल टाइम लेट था और याद है मतलब जो स्कूल में फर्स्ट डे जो स्टूडेंट्स आते ना वैसे जो उनका जो बर्ताव था उनका जो पर्सनालिटी था आपको याद है इतना मतलब शाय कॉय मतलब ब्रांड न्यू ब्राइड जैसा था उनका ना आपको याद है ना हाँ हाँ एकदम याद है भाई और अब 100% याद है और अब देखो क्या अब तो मतलब हम उसके सामने सब ब्राइड लग रहे हम सब घूंघट में है वो हमारा उठा रहे खोलना घूंघट ब्राइड से एक बात याद आई मुझे मतलब गिनीज बुक का रिकॉर्ड होना चाहिए इतना खुफिया रिलेशनशिप कि हम सब सेट पे हैं और ये दोनों ने जो शुरू किया मियां बीवी ने और किसी को खबर नहीं कहा 1 2 3 हो रहा है सब चलते जा रहा है और फाइनली मतलब वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट रिकॉर्ड फॉर आफ्टर वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट रिकॉर्ड फॉर वी आर जस्ट गुड फ्रेंड्स दीज आर द पोस्टर बॉयज बट रितेश के सामने इनकी फोटो लगनी चाहिए जिनीले और बट रितेश द बेस्ट एक्टर ऑन द सेट एंड ऑफ सेट वाज रितेश देशमुख बेस्ट एक्टर I swear. मेरे दो बच्चे हो गए मैं सिर्फ गुड फ्रेंड्स अभी भी गुड फ्रेंड्स है सर वही तो बोल रहे हो द मस्ट वॉज द फर्स्ट फिल्म जहां पर एक्चुअली जिनीला मेरी शादी आप लोग बाजू में थे तब हुई थी एक्चुअली फर्स्ट अपने शूटिंग में फैन में गए और हम लोगों ने एक फोटो रिलेशनशिप नहीं थी तो हमको पता नहीं था कि इवेंचुअली आर वी गोना गेट मैरिड टू ईच अदर और नॉट वाज अ मोमेंट ऑन मस्ती सेट फॉर अस क्या बात है अरे यहाँ तो शादी हो गई लाइफ में आगे पता नहीं क्या होगा अरे वाह क्या बात है यार पहली बार पता चला हमको पर वो फोटो है कहाँ रहते हैं पर उस समय फोटो कहाँ है नहीं पर एक बात बोलूं मुझे वाइब्रेशन आ रहे थे मुझे लग रहा था कुछ तो हो रहा है अंदर अंदर ऐसी खिचड़ी पक रही है आई कुड स्मेल इट तुम लोग को समझ में नहीं आया होगा या तुम लोग को आया होगा तुम लोग भी येड़ा बन के पेड़ा खा रहे थे आई डोंट नो हम लोग येड़ा बन के बहुत समय से पेड़ा खा रहे थे इसके साथ लेकिन मैं तो समझ गया था कुछ तो लफड़ा है आपके वाइब्रेशन से कौन बचा है सर अरे मुझे तो आपको अगर याद है 50 साल से वाइब्रेटर मोड पे आप आपको अगर याद होगा कि मतलब दैट्स वन सीन फ्रॉम मस्ती फर्स्ट पार्ट दैट यू थॉट वाज के कुछ यूनिक था I will start, मुझे याद है एक था जहाँ इंदू जी यहाँ पर हम लोग आई थिंक एक घर में टेरेस के पैरापेट पे खड़े हुए I love that scene, यार. Okay? और हम लोग बाहर हैं and अजय walks in के रात को I think one of the houses that we enter. Yeah. लोगों ने शूट किया और क्या कहता है टेरेस पर ना एक नकली वॉल और बाहर से मतलब एक्चुअल टेरेस घर केबल से बांधा था हमको याद है दीवार के अंदर से याद है और हम लोग मुझे हाइट से बहुत डर लगता था बीच में दोनों के बीच में तो मेरे जो फटे हुए एक्सप्रेशन थे वो एक्चुअल थे मैं ऐसे वाज अ कूल डूड मेरा लंगड़ा चाचा एक पैर ऐसे लेकर ऐसे खड़ा था एंड आफ्टर फ्रॉम बिहाइंड रिट्स योर वॉइस इज कटिंग Yeah, can you hear me? Can you hear me? Yeah, now. अभी आ रहा है. And then Ajay came. और Ajay ने बोला क्या हो रहा है यहाँ पर? ऐसे नहीं नहीं. And Vivek and Ajay were shooting UR, so they had a unique connection. And Vivek told Ajay that you know,
सब ठीक है, लेकिन मुझे लगता है रितेश की फट रही है यहाँ पर. आई एम स्केर्ड ऑफ हाइट्स. एंड अजय न्यू के केबल से, अजय इज कम, ये वॉल स्ट्रॉन्ग है क्या? हाँ सर स्ट्रॉन्ग है. यस कम एंड किक फ्रॉम बिहाइंड. दाड़ रहा है. आई रिमेम्बर, आई मतलब मेरे को लगा पता नहीं गए तुम लोग तीनों नीचे, इतना जोर का आवाज आया था. मुझे लगा चलो मतलब पिक्चर बंद घर चलो. तो तीन गए पिक्चर बंद घर चलो, हॉस्पिटल चलो तो बोल लो. नहीं घर चलो ना, वहां से गिरने के बाद तो घर जाना है. और किधर गया है? 14th it was okay, yeah. I remember that. मुझे याद है, मतलब जैसे हम लोग जू चौपाटी में सीन शूट करते जहां पर वो बोलता है आई हैव एन आइडिया, आपको याद है? तो बड़ा लंबा सा चौड़ा सीन था, आपको याद है इंदु जी? हम लोग रात भर शूटिंग कर रहे थे और एक लंबा स्टेडियम वाला शॉट छोटा सा ब्रिज, और विवेक वाज लुकिंग लाइक हिज बेस्ट वर्जन ऑफ हिमसेल्फ. रितेश रिमेम्बर? पेंसिल मुची और वो चप्पू बाल. और मुझे याद है कि वो डायलॉग्स इतने खतरनाक थे, और मतलब हम लोगों ने काफी रेसिस किया था. एंड उस वक्त तो हमें ये एहसास नहीं था कि ये सीन जो है ना, ये लाइन जो होगा आई हैव एन आइडिया वगैरह, वो इतना आइकॉनिक आगे जाके बनेगा. उसके बाद अगर लोग याद करेंगे तो वो लाइन को याद कर सकते हैं. तो दैट वॉज, मुझे लगा कि इट वॉज अ स्पेशल सीन जो टेक हुआ. आई थिंक इट वॉज वन टेक ओनली जो हम लोगों ने किया था. क्योंकि वो सैरी कैम वाला लंबा वाला शॉट था. फुल इंटरेक्शन था, बीच में फोन आ जाता है उसका, जब फोन आता है तो डांट रहा हूं. और मुझे एक्चुअली अच्छी तरह से याद है सर, एक अनफॉर्चुनेटली एक टेक कटा हुआ था जिसमें एक लाइट आई थी, एक बीच में एक ऊपर की लाइट आई थी जो आपने शॉर्ट काट दिया था बीच में, जो डायलॉग अनफॉर्चुनेटली उस वक्त शुरू नहीं हुआ था. बट दैट वॉज टेक्निकली टेक टू, बट द ओनली फुल टेक दैट वी हैव जो हम लोगों ने फिल्म में यूज किया है. तो अगर दैट इज फॉर मी दैट इज अ वेरी वेरी स्पेशल एनेक्डोट. या मुझे एक दो चीजें याद है. एक तो जब हमने मेरे करियर का सबसे यूनिक एक्शन सीक्वेंस शूट किया, जब हम रितेश के सासू के घर में घुसते हैं काले काले कपड़े पहन के. सीक्वेंस इतना पागल सीक्वेंस है, इतना पागल. लॉरेल हार्डी, टॉम एंड जेरी सब कुछ कूट कूट के भरा है उस सीक्वेंस में, उसकी आत्मा है उसके अंदर. इट इज वन ऑफ द फनीएस्ट एक्शन आई हैव एवर सीन. Because it was the golden glove. Gang. Lekin we can't forget today Milap and Tushar. Yeah. Yes. Yeah. They were the two devils who got this subject and who got the devil out of me. मैं तो अच्छा बड़ा साधु संत आदमी था. हाँ हाँ sure sir. हाँ मालूम है बिल्कुल sir. तुझी मिलाप और तुषार दोनों जिंदा है. You cannot forget. एक मिनट. लेकिन हैट्स ऑफ टू देम, मतलब ये स्क्रिप्ट वो लोगों ने सोची और लिखी. बिल्कुल. मतलब रियली द क्रेडिट इज टू देम. थैंक यू मिलाप, थैंक यू तुषार. हम लोगों ने तो एंजॉय किया. व्हेरेवर यू गाइस आर, तो ऐसे मौके पे हम उनको ना याद ना करें तो इट वुड बी बट. और सर दोनों के बाद ग्रैंड मस्ती भी लिखी वो लोगों ने. दोनों सक्सेसफुल डायरेक्टर्स हो गए आज. हाँ यार बिल्कुल. हाँ कसम से. होपफुली समवन एल्स इज राइट. एक दो नए शैतान ढूंढने पड़ेंगे मिलाप और तुषार जैसे. गुड, आई एम हैप्पी फॉर देम. नहीं उसके लिए है ना हमारे आकाश और मधुर. आकाश और मधुर जिन्होंने जीजीएम लिखी थी. यस यस यस. अरे वो तो कमाल है, वो दे आर अमेजिंग. बहुत बड़ा दे आर ऑल्सो, मतलब वो तो अपनी जीजीएम लीक हो गई. दैट इज अ बैड थिंग, बैड मेमोरी, बट कोई बात नहीं. ये अच्छी मेमोरी और वो बैड मेमोरी. मेमोरीज आर ऑलवेज. अ न्यू फिल्म, आर यू मिसिंग अस ऑर नॉट? आई स्वेयर टू गॉड आई एम. तो फिर कास्ट क्यों नहीं किया? कस्टम था. मेरे तीन अनमोल रतन. अरे यार अनाउंस कर दो, मस्ती फोर आज अनाउंस कर दो आप. मस्ती फोर बना रहा होता और नहीं किया होता तो ये बात तुम पूछ सकते थे यार.
है कि नहीं विवेक? बट सर वी आर सही, वी आल्सो मिस यू ट्रिपल रोल. हाँ ट्रिपल रोल में अब ले रहा हूँ ना दीदा अभी कसर पूरी. रितेश तो फिर भी साथ में रहा ही है धमाल में भी. कसम से यार तुम दोनों को मैं मिस करता हूँ. रितेश तो फिर भी कुछ ना किसी मेरे कंधे पे चढ़ जाता है वो आके या मैं उसके कंधे पे चढ़ जाता हूँ. दोनों एक दूसरे पे जम मार के चढ़ जाते हैं. थैंक यू फॉर योर कंधा. ओह माय गॉड. एट लीस्ट चलो वी नो दैट सेंसरशिप इज नॉट देयर थैंक गॉड. But really यार जो मस्ती बनाते वक्त जो मजा आता है ना माँ कसम मतलब जब मतलब it is fantastic, it's too good. Strangely मस्ती बनाते हम लोग voices. Yeah, Rich, your voice is not going through. Can you hear? हाँ तेरा voice दी दिश में कट हो रहा है. Can you hear me now? हाँ. Mic ठीक कर ले. I just strangely. मस्ती. First part, we're just trying to get you know. अभी voice के साथ. But उसके बाद मुझे लगता है कि नहीं यार you know क्या है मैं ये phone पे मेरे दूसरे phone आ रहे थे. I have to cut those calls before I get on this. Oh no. शादी के इतने समय मेरे भाई तो बोल दे उनको तुझे call करना बंद कर दें. हाँ यार ये तो गलत है. अभी क्या करें ये लाइफ मत करें. But Rich, your voice was breaking. You want to finish what you were saying? Yes, I was saying first part mein we used to depend a lot on script for chemistry. But I remember, you know, Grand Masti or Great Grand Masti, we used to come on the set and there just to be with these guys was just magic. Matlab, scene aaya to we knew ki isme kuch alag hoga. And it was just amazing because hum log itne sync mein the as actors and I feel ki if you call us any time to just do one scene or paper hath mein the to we'll because we know each other so well and we are so comfortable we respect each other's space also so it becomes easier to just give go out and give a best. Nahi par ek baat bolun jo jab तीन चार एक्टर होते हैं ना जो तुम लोग तीनों में जो क्या बोलते हैं उसको टाइमिंग है जी इज अमेजिंग अमेजिंग. मतलब एक ऑनेस्ट वाइब्रेशन जो होते हैं ना और एक ऑनेस्ट रिस्पेक्ट फॉर ईच अदर एंड मजा करना है एंजॉय करना है वो एक्चुअली स्क्रीन पे फिर दिखता भी है जी. हर आदमी दूसरे आदमी को स्पेस दे रहा है कि बेटा तू ले कितना भाग सकता है भाग ले ये पंच तेरा है तू एंजॉय कर. दैट सेल्डम हैपेंस यू नो. बट आई थिंक सर उसका तुम तीनों में है वो क्वालिटी एंड आई सैल्यूट यू थ्री फॉर दैट. बट यू नो सर आई थैंक यू वेरी मच वी दैट इज अ ग्रेट ग्रेट थिंग टू हैव अमंगस्ट यू एंड आई एम श्योर दैट दे वुड एंडोर्स इट एज वेल. लेकिन सर दिस वुड हैव स्टार्टेड फ्रॉम यू. अगर आपसे ये बात शुरू नहीं होती ना तो आई डोंट थिंक ऑल थ्री ऑफ अस वुड हैव गॉट दैट कंफर्टेबल. जैसे कि आप जैसे जैसे सेट पर जो माहौल रहता है ना आपके आपके सेट्स पर आई थिंक बिकॉज ऑफ दैट एवरीथिंग इज सो कंफर्टेबल दैट आई थिंक ऑल थ्री ऑफ अस इंबाइड दैट एज वेल एंड देन ऑफ कोर्स यू नो वी जस्ट टुक इट टू अनदर लेवल. बट आई वुड गिव अ लॉट ऑफ दैट क्रेडिट टू यू सर. यू अशोक जी योर एंटायर टीम यू नो मेक थिंग्स वेरी वेरी कंफर्टेबल फॉर अस ऑन द सेट एंड दैट इज अ बिग बोनस फॉर एन एक्टर. आई कंप्लीटली एग्री. थैंक यू थैंक यू. या आई एग्री विद यू बट थैंक यू सो मच. नो नो सर it's also and I have to just admit one thing that you know I have worked with many directors and some wonderful great directors but a director who is a fantastic actor I funny. Was just going to say that I there was is exactly no going to say this Bob. Other, and I'm telling you that hum log agar whoever seeing agar aapko koi scene pasand aaya hum logon ne jo kiya hamara timing we are 1/10th of what Indu ji shows. Yes. डायलॉग जब इंदु जी के एक्सप्रेशन दिखते थे हम तो वही हंसना शुरू कर देते थे. वेरी गुजराती एक्टर. वहां से मुझे निकाला गया था.
हमारा फायदा हो गया सर, लॉस आगे मेरा भी. Yeah, but sir, it's amazing. It's you who have created this brand, and you have made Masti. Masti is your brand, sir. हम लोग तो सिर्फ, we're just parts of it. Masti is you, sir. Yeah, तो चलो फिर part four की तैयारी करें क्या? Yes, sir. चलो. Ready. कब आना है, कहाँ आना है, जरा बताइए. देखो अभी तक तुम दोनों ने बोला, उसने नहीं बोला है. नहीं, रितेश डबल रोल देखा, तीसरा तीसरा ऑलरेडी है सर उसमें, क्योंकि उसको पता है कि वो ऑलरेडी है, दोनों रोल में लड़की प्ले कर रहा है, वन ऑपोजिट मी, वन ऑपोजिट आफ्ता. वो तो ऑलरेडी चार रोल में कंधे पर बैठा हुआ है सर. हम लोग आना चाहते हैं आपके कंधे पर सर. आप विक्रमों में आपका बेताल हूँ, मैं विक्रम. एक्चुअली ऐसा ही है तेरे मेरे साथ. चलो अच्छा है, ये विक्रम बेताल गेम चलती रहे हमारी. सर आप कहाँ हो फिलहाल? एक आध पिक्चर. मैं अभी फिलहाल गोवा में हूँ. ओके सर, आई होप यू आर टेकिंग केयर ऑफ योरसेल्फ. ना हाँ, अभी बस लैंड हुआ हूँ, पता नहीं अभी कौन केयर करेगा इधर मेरी. बट एक्चुअली आज ही आए अपने फैमिली के साथ. तो विवेक क्या हंस रहा है? तो सिंस इट्स गोवा, विवेक कैन टेक केयर ऑफ एनीथिंग. बट सर आप प्लीज अपना ख्याल रखिए जितना हो सके. आज हम सबके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट डे है, क्योंकि ये 17 साल हो गए, कांट बिलीव इट 17 इयर्स. और हम लोग चाहते हैं कि आई मीन द काइंड ऑफ रिएक्शन दैट वी सी फ्रॉम मस्ती इज वेरी इनकरेजिंग, यू नो, एंड वी होप दैट समडे अगेन वी कैन मेक दिस, वी कैन मेक अ पार्ट 4 एंड वी कैन स्टार्ट ऑल ओवर अगेन. वी वर डिस्कसिंग दिस, जब मस्ती कर रहे थे तो हम तीनों सिंगल थे. मस्ती 2 जब कर रहे थे तब शादी हुई थी. आई शादी हुई थी. विवेक हैड अ चाइल्ड एंड आई वाज एंगेज्ड. नो, आई वाज एंगेज्ड. यू वाज एंगेज्ड. आई वाज एंगेज्ड. जब मस्ती 3 कर रहे थे, सो विवेक यू हैड वन किड, विवेक हैड टू किड, विवेक हैड एंड आई वाज मैरिड, टू किड्स एंड दिस गाइस मैरिड. अभी मस्ती जब 4 करेंगे तो रितेश हैज 2 किड्स, विवेक हैज परहैप्स मोर किड्स विच वी टॉक अबाउट एंड आई हैव 1 किड. मुझे लगता है तेरा भी सेकंड आ जाएगा. तुम लोग दो दो किड के साथ जब रेडी हो जाओ तो फिर अपन मस्ती बनाएंगे, है ना? सर ऐसा मत बोलो, ये आज ही काम पे लग जाएगा. सर आपको कैसे पता है? ऑलरेडी मैं काम में ट्विन आ गया हूं. तो क्या बोल रहा है रितेश? आपका क्या बोला सुना? क्या आप करेक्ट सर? आपका रिपीट. आपको क्या पता है? बोलता है कि ना, हाउ डू यू नो? करेक्ट, आई एग्री. हाउ डू यू नो कि आई एम नॉट ऑलरेडी? And I want to thank all those people who joined in to... Yeah, thanks guys. Thank whoever's joined in. Thank you everybody. Hi, and by the way, before we go, I want to say a big hi to Ajay Devgan sir, Lara, Amrita, Janilia, Tara, all the people who were in Masti Part 1. A big hi to all of you, in case you guys love Anton and being part of the journey. Ritesh, you and Janilia together, so say hi to her from our side. Give her a big hug. Lots of love. It's wonderful, Amrita. Na. Yeah. Beautiful baby, Tara, wonderful, it's amazing. Tara has a beautiful girl, and I just think it's like even was Dil De Diya is one of my top favorite songs. Mine too. And you know, we should think of Anand Raj sir for giving such wonderful music. We must, how can we forget him? Yeah, absolutely. And the main anchor Ashok ji, thank you so much. Ashok ji, Mr. Takaria. Yes, thank you Ashok ji, we love you. Boss. We love you. Okay, take care guys, thank you so much. Thanks guys, take thanks. Care guys, good seeing all of you. Love you all. Thank you sir, love take you care. Too take care bye. Of yourself, take care of yourself, bye. Bye.